एक बार की बात है, दमरू नाम का एक प्यारा लैब्राडोर पिल्ला था। वह गांव के एक छोटे से घर में रहता था। दमरू बहुत चंचल और शरारती था। हर सुबह वह बगीचे में तितलियों के पीछे दौड़ता और मिट्टी में खेलता। बच्चों का वह सबसे अच्छा दोस्त बन गया था। एक दिन उसने एक खोई हुई बिल्ली को ढूंढकर घर पहुंचाया। सबने उसकी बहादुरी की खूब सराहना की। तब से दमरू गांव का हीरो बन गया। लोग उसे प्यार से छोटा रक्षक कहने लगे। डमरू ने सबका दिल जीत लिया और वह हमेशा खुशियों की वजह बना रहा।